वेलकम बैक दोस्तों, माय अनदर ब्लॉग। हम वापस निकले हैं एक नई सोच के साथ, एक नई राइड पे। तो जैसा कि आप सबको पता है कि मैं इंदौर में रहता हूँ और इंदौर में ही ब्लॉग शूट करता हूँ। तो अभी इधर का तो मामला ही अलग है भाई। थोड़ी सी हाई पर राइड कर दो यहाँ तो पुलिस पीछे आ जाए। सिटी में हाईवे पे जाओ, इसलिए मैं हाईवे पे जा रहा हूँ, जो कि हमारा एकमात्र और बेस्ट बेटर बढ़िया जो भी आप बोलो हाईवे है, वो है आगरा बॉम्बे एबी बाईपास। तो आज का कंटेंट मैं वहीं पे ढूंढूंगा दोस्तों आपके साथ। आज बस गाड़ी का नॉर्मल राइड रिव्यू है। फ्राइडे गाड़ी का एक्सपेरिमेंट डे होता है, जो कि मैंने सेट किया है फ्राइडे मेरे लिए मेंटेनेंस चेकअप। तो गाड़ी का पिकअप, हीटिंग, ऑयल, गियर वगैरह कुछ इस तरह, क्लच प्लेट्स, कुछ भी मतलब प्रॉब्लम तो नहीं है, तो उसको चेक करने के लिए मैं जाता हूँ। और अभी विंटर सीजन है, तो अभी तो आप किसी भी टाइम पे आ जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं। गर्मी आपको लगनी नहीं है। ठंड के लिए आप जैकेट पहन कर निकलोगे ही। बस अर्ली मॉर्निंग में आओगे तो शायद थोड़ा आपको ठंड का रहेगा। तो इसलिए भाई विंटर इज कमिंग वाला जो डायलॉग है ना, वो बढ़िया है। ठंड के सीज़न में आप कभी भी आ जाओ गाड़ी लेके, कोई प्रॉब्लम नहीं। जैकेट पहन कर भी आओगे तो गर्मी नहीं लगेगी, नहीं पहन कर आओगे तो ठंड उतनी नहीं लगेगी। इसलिए विंटर इज़ द बेस्ट सीजन फॉर ब्लॉगिंग, ऑल्सो ट्रैवलिंग। घूमने के लिए भी बढ़िया है भाई। गाड़ी का इनिशियल देखना है क्या ले रही है। लग तो बढ़िया रहा है, अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। गियर शिफ्टिंग भी बढ़िया है, क्लच प्लेट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और फॉर्च्यूनर से कम नहीं है भाई अपना पिकअप। ये सामने फॉर्च्यूनर ही तो जा रही है।